सांग मैंने आज मुझे एक बहुत ही जबरदस्त रेमेडी नहीं आसी। यही रेमेडी बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो अटे कारण मत बहुत सांग मैंने रिक्वेस्ट करते तो से आज वीडियो अपलोड कर तो प्राय समस्त को थंडा जर कफ हो तो आज यही रेमेडी थे आप ट्राए करूँ आपन को बहुत बहुत भल रिजल्ट मिल सांग मैंने जदि आपन को ठंडा होईची आपन जदि कफ हो जाइची जदि आपन को सीजनल जदि ठंडा हो जाइची कफ होईची तो से सबुरे जदि आपन को इन्फेक्शन किछि बॉडी रो बहुत आपन को काश होउची तंटी बथा होउची एटा बहुत बढ़िया अटे आ या को बनेबा भी अति सहज। तो एति पई आपन कोन करिवे गोटे पैन नै नेबे एवं सेथिरे नै नेबे 2 ग्लास पानी। आपन तो आगुर बहुत काढ़ा बनेइथिबे किंतु एपरि काढ़ा संग माने आपन केबे बनेइ नथिबे थोर एही परि काढ़ा बनेइ पियंतु ना देखिबे आपन को संगे संगे रिलीफ मिलिबो आपन को आराम मिलिबो। तो पानी नहीं सारा पर आप नहीं ने 2-3 तेजपत्र धोईकी परिष्कार करने नहीं ने 1.5 ରୁ 2 इंच खंडे अदा जहाँ चोपा छड़े धोईकी एपरी ग्रेड करी छेचिक भी यूज करेंगे छेचिक पकई ने आम सांग मान नवा। तो देखो ये ने लवंग तो 6-7 लवंग नहीं ले 10-12 नहीं ने गोलमरीच और खंडे डालचीनी देखो लवंगर ये फूल वाला लवंग ने जहाँकि भल रिजल्ट दब। तो आपको टी आप दरदर खंड करदे तो गोटा पकईबेनि तो देखो ये गुंड करने ए पकई नवा और सांग मैंने ये आम जो जिनस यूज करवा। तो देखो ये हूँ जुआणी तो जुआणी सांग मैंने भी बहुत ही भल होता है आपंकर ठंडा कफ को दूर करने। तो गोटे चामच आप नहीं ने जुआणी जहाँकि आपको रोषे घर आराम से मिल जापर अल्प टिके बीट लुण जहाँकि कला लुण ताक पकई ने आम नवा तुलसी पत्र। तो तुलसी पत्र आपको 15-20 दरकार यहीपर देखो जो फूल वाला तुलसी पत्र मिलूँ तो बहुत भल जदि ना भी आप खाली यहीपर तुलसी पत्र पकई पारे। तुलसी पत्रर कथा तो सांग मैंने नियारा अटे सबु प्रकार बॉडीर इन्फेक्शन ठंडा कफ जर बहुत ही भल और अल्प टिके हलदी गुंड पकई ने तो अध चामच पाखापाखि नहीं ने हलदी गुंड और आम ना गुड़ तो 2-3 चामच ये मुझे गुड़ जदि आप पाखे पुराणा गुड़ अच्छी तो बहुत भल मो पाखे ना तो नुआ गुड़ नहीं चलो कि पुराणा गुड़ बहुत भल कम करए। तो गुड़ पकई ने सब गोल ने फुटाइबे। तो प्रथम आप हाई फ्लेम रखिए या फुटिया छाड़े जो फुटीज आप गैस को स्लो करदे कमेदेवे या स्लो फ्लेम रे फुटेबे। तो गोली सारा पर गैस को कमे ने ढांकी सांग मैंने 3-4 मिनट टे भल से फुटई ने सांग मैंने आपड़ ये काढ़ा को थे बनई पिंतु जदि आपन को ठंडा अच्छी कफ अच्छी आपण मुंड बिंधुची तो यहीपर जब नाक बंद अच्छी यहीपर जब प्रोब्लेम अच्छी ना आप थे बनई पिंतु देखिए संगे संगे आपन को बहुत ही आराम लगे। तो देखो 3-4 मिनट पर ढांकणा काढ़ी ने तो देखो ये आम काढ़ा बनी रेडी है। तो ये गैस को बंद करने यह छाणी ने सांग मैंने ये जो मुझे बनइली यह आम दिन मान बनई मैं 3 थर आम या गोटे दिन में पीवा। तो एकाथर मुझे बनई नहीं तो यह आम ग्लास छाणी नवा और यह सांग मैंने आप गरम गरम जपरी चा पी था सेहीपरी पीबे। तो देखो यह 3 भाग करदे तो आप 3 थर या पी पारे आप जिते भी पी पारे। तो यह आपको सका 4टा बेले राति यहीपरी कर 3 थर पीबार अच्छी फ्रिज रे रखा दरकार नहीं बाहर यह रही। तो देखो यहीपरी मुझे गोटे कप पानी नहीं तो गोटे कप को आप थे पीबे और बची जाइए जो पीबे तो गरम करने आप पीबे। जदि सांग मैंने देखो एपर जब छाणिकी भी न रखिए आप जो पैन में बनई थे से ही पैन में भी आपड़ या ढाई रखिदेवे और जिते आप पीबे तो गोटे थर पर आप जी दरकार तो गरम गरम आप गोटे कप्रे यह बाहर करने आप पीबे और बची जाइए से ही पैन ही रखिदेवे पुणी जो पीबे गरम कर पीबे या समस्ते पी पारे आप समस्ते पी पारे जहाँ को भी कफ आपको जदि ठंडा हो नाक बंद हो मुंड बथा हो तो यह बनई पिंतु देखिए ना सांग मैंने आपको संगे संगे रिलीफ मिल बहुत ही भल रेमेडी सांग मैंने आप निहाती थरे या ट्राए करके देखिए।